नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल में स्वागत है और मेरा नाम है वैभव और मैं आपको सरप्राइज देना चाहता हूँ। मैंने केट का माइक खरीदा है। आप देख सकते तो आप देख सकते केट का माइक है और केट का माइक के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। तो पहले आपको बताना चाहता हूँ, मैंने इसकी माइक अनबॉक्सिंग की है और ये माइक इधर लगाया है इसके और एक रिसीवर और फोन को लगाया है। तो आप क्वालिटी सुन सकते हैं, फिर मैं बताता हूँ। इतना अच्छा बॉक्स आता है, क्वालिटी भी अच्छी है उसकी माइक की भी और बॉक्स की भी। इसके अंदर हमको इतना अच्छा मिलता है पंच, जिसके अंदर माइक होता है, इसको भी हम फेंक देते हैं। उसके बाद इसके अंदर होते हैं एक टाइप सी केबल और एक क्वालिटी टाइप सी केबल है, अच्छी क्वालिटी की है, इतनी भी बुरी गंदी नहीं है। इसको भी हम फेंक देते हैं। और इसके अंदर और एक चीज होती है, ये दोनों होते हैं, इसको भी हम फेंक दे, इसका हमारा कोई काम नहीं। ये होता है आईफोन के लिए। आप भी इसको खरीद सकते और यूट्यूबर बन सकते। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरा नाम है वैभव और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना।